हेलो दोस्तों, आज हम ये गाड़ी लेके आए हैं। नई ये रिमोट कंट्रोल कार है और इसे आज हम चलाकर देखते हैं। देखिए कितनी अच्छी कार है। येलो कलर की है, इसके अंदर लाइट भी जलती है और ये रिमोट कंट्रोल से चलती है। इसकी स्पीड बहुत तेज़ ही है। देखिए कितनी अच्छे तरीके से चल रही है। इसे हम चला के देखते हैं। अभी जा रही है, ये आगे पीछे चल तो रही है पर ये रुक रही है बीच में। चलो इसे देखते हैं, फिर चला के देखते हैं इसे अभी चलेगी या नहीं। हाँ, ये चल पड़ी है दोबारा से। कितनी अच्छी गाड़ी है। आप बताओ कमेंट करके, अगर आपको अच्छी लगती है तो ये लाइक करना प्लीज़। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए पास लाके इसको कितनी अच्छी लगेगी। ये देखिए कैसी लग रही है आपको। अगर आपको ये अच्छी लग रही है तो इसको लाइक करना गाड़ी को। मैं इसमें आगे और वीडियो बनाऊंगा। देखिए किस तरह से बहुत अच्छी गाड़ी है ये। पास से देखो दोस्तों, कितनी अच्छी गाड़ी है। रिमोट कंट्रोल से चलती है, बहुत अच्छे ढंग से चलती है। इसमें लाइट भी चल रही है। अभी दिन है तो इस वजह से लाइटें कम दिख रही है, पर ये गाड़ी अभी जा रही है आगे पीछे। इसको कहीं भी हम मूव कर सकते हैं। कितनी तेज़ी से गाड़ी चलती है ये, कितनी अच्छी गाड़ी।